कुछ मैं हवा के थ्रू अपने हाथों मंगाने वाला हूँ। 1 2 3। गाइस आप देख सकते हैं मेरे हाथों में रुमाल आ गया। ये कैसे हुआ? बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना है आपको। नॉर्मल एक रुमाल ले लेना है, रुमाल लेने के बाद एक रबर ले लेना है, रबर में से ऐसे फंसा देना है। फंसाने के बाद करना क्या है, इस रबर को ऐसे दाएं उंगली में ऐसे बीच वाली फंसाने के बाद इसको ऐसे लपेट लेना है। लपेट कर छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद करना क्या है, आपको इसे यहाँ पे ऐसे दाब लेना है। दाब लेने के बाद आपको बोलना है कि देखिए मैं हाथों में कुछ नहीं लिया हूँ, अभी कुछ ऐसा करने वाला हूँ जो हवा के थ्रू आएगा मेरे हाथों में। तो ऐसे करने के बाद कुछ नहीं करना, ऐसे छोड़ दीजिए, बस हाथों में आपका आ जाएगा। पकड़ लेना है बस। देखा ठीक है, अच्छा ठीक है।